بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دين الإسلام اپنے ماننے والوں کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھنے کا اور اخوت اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے. اس دین کی یہ خصوصیت ہے کہ جو لوگ اس دین کو تسلیم کرتے ہیں اور اس کو قبول کرتے ہیں تو یہ دین انہیں اتفاق اور اتحاد کی
تعلیم دیتا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے خود سورۃ الحجرات میں اس چیز کا اعلان فرمایا کہ انما المؤمنون اخوة، کہ سارے کے سارے مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، تمام اہل ایمان کا ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ اخوت اور بھائی چارے کا ہے، اور اس رشتے سے زیادہ پاکیزہ کوئی اور رشتہ نہیں ہے، حتیٰ کہ صحابہ کرام کے درمیان جب مہاجرین ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ ہم جانتے ہیں، مہاجرین اور انصار کے درمیان اخوت قائم کی، بھائی چارہ قائم کیا، ایک مہاجر کو ایک انصاری کا بھائی بنایا، جسے مواخات مدینہ کہا جاتا ہے۔ تو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو آپس میں بھائی بھائی قرار دیا تو اس اسلامی اخوت اور بھائی چارے کے رشتے کو انہوں نے ایسا مضبوط کیا اور ایسی اس کے ساتھ محبت کی کہ شاید اپنے سگے بھائی کے ساتھ بھی اتنی محبت نہ ہو، اور ایسی زبردست مثالیں اس کے اوپر قائم کی، جیسا کہ مختلف دروس کے اندر ہم اس کی مثالیں سنتے رہتے ہیں۔ اور اسی اخوت اور بھائی چارے کی وضاحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمائی، جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، ایک مومن اپنے دوسرے مومن کا بھائی ہے، یعنی ان کا آپس میں وہی رشتہ اور تعلق ہونا چاہیے جو ایک بھائی کا اپنے بھائی کے ساتھ ہوتا ہے، اور یہ وہ بنیاد ہے، یہ اخوت اور یہ بھائی چارہ یہ وہ بنیاد ہے کہ جس کی وجہ سے مسلمانوں کا اتفاق اور اتحاد اور ان کی قوت قائم ہوتی ہے۔ اسی بنیاد کے اوپر، اس لیے اسلام نے اپنے ماننے والوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رحمت کرنا، شفقت کرنا، درگزر کرنا، نرمی کرنا، ان تمام باتوں کی تعلیم دی ہے، کیونکہ یہ اخوت اور بھائی چارے کا لازمی حصہ ہے۔ ایک بھائی اپنے بھائی پر رحمت بھی کرتا ہے، ایک بھائی اپنے بھائی کے ساتھ شفیق اور مہربان بھی ہوتا ہے، ایک بھائی اپنے بھائی کے ساتھ محبت اور مودت بھی رکھتا ہے، دلی تعلق بھی ہوتا ہے، اور اسی طرح اگر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ ایک بھائی نے اگر غلطی کر لی تو دوسرے بھائی کی یہی ذمہ داری سمجھی جاتی ہے کہ اس کو معاف کر دے اور اس کے ساتھ درگزر اور نرمی کا معاملہ کرے۔ یہ ساری کی ساری اس چیز کی بنیاد ہیں، مسلمانوں کے اتفاق اور اتحاد کی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ امور ایسے بھی ہیں جو اس اخوت اور بھائی چارے کو ختم کر دیتے ہیں، اس اتفاق اور اتحاد کو پارا پارا کر دیتے ہیں، اور وہ محبت، وہ رحمت اور شفقت جس کی تعلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو دی تھی، اگر وہ امور کسی بندے کے اندر پائے جائیں یا ان کاموں میں سے کوئی کام مسلمانوں کے معاشرے میں سے کسی مسلمان کے اندر وہ خامی موجود ہو تو پھر یہ اخوت، یہ اتفاق، یہ اتحاد، یہ پارا پارا ہو جایا کرتا ہے، باقی نہیں رہتا۔ کہ جس کی سب سے بڑی واضح مثال آج ہمارا معاشرہ پیش کر رہا ہے،
आज मुसलमानों के अंदर इत्तेफाक नहीं है, इत्तेहाद नहीं है, उखुवत और भाईचारे का तो कोई तसव्वुर ही नहीं है। जब लोग सगे भाई के साथ ऐसा सलूक कर रहे हैं तो फिर एक मुसलमान भाई जो उसका रिश्ते में कुछ नहीं लगता, असल में तो लगता है लेकिन उसकी नज़र में नहीं लगता, तो उसके साथ क्या सलूक होगा? इसकी मिसाल देने की ज़रूरत नहीं है, इसकी बहुत सारी मिसालें हमारे माशरे के अंदर वो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कई बार देखने को मिलती। वो चीज़ें कि जो इस उखुवत को, भाईचारे को, इत्तेफाक को, इत्तेहाद को और मुसलमानों की बहमी महब्बत और ताल्लुक़ को ख़त्म करने वाली हैं, उनमें से बहुत सारी चीज़ें अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह हुजरात की आयत नंबर 11, 12, 13 इन आयात के अंदर बयान की है। अगर आप हजरात को मौका मिले तो इन आयात की तफसीर गालबन आपने पढ़ी होगी, पहले सुनी होगी, एक बार फिर याद दहानी के तौर पर उसको दोहरा लें, क्योंकि उन तमाम चीज़ों को इस मुख्तसर से वक्त में बयान करने की फुर्सत नहीं है। तो उन्हीं चीज़ों में से जो इस उखुवत और इस महब्बत को, इत्तेफाक को ख़त्म करने वाली हैं, एक चीज़ जिसका अल्लाह ने बिलखसूस जिक्र किया है वो है बदगुमानी करना। बदगुमानी क्या होती है? कि एक बंदा दूसरे के बारे में बुरा सोचना शुरू कर दे, बुरा जहन उसके बारे में बना ले और उसके बारे में अपने जहन में अजीबोगरीब किस्म के शकूक और शुबहात पैदा करे और फिर इसी के ऊपर डट जाए, यह कहलाती है बदगुमानी। और जिस बंदे के अंदर बदगुमानी हो, जिस कौम के अफराद के अंदर एक दूसरे के बारे में बदगुमानी पाई जाए और जिस कौम मुआशरे के अफराद एक दूसरे के बारे में अच्छा ना सोचते हों बल्कि बुरा जहन रखते हों, दूसरे के बारे में बुरा सोचते हों, तो फिर उस मुआशरे के अंदर मोहब्बत, मवद्दत, इत्तेफाक, उखुवत, भाईचारे नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं रहती। जैसा कि आज हमारे मुआशरे का हाल हुआ है, और ये बदगुमानी आज अहले ईमान के अंदर, मुसलमानों के अंदर, जिनको अल्लाह ने आपस में भाई भाई बनाया था, इन्नमल मुमिनून इख्वा कहा था, अहले इस्लाम का ताल्लुक और रिश्ता बताया था कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान के साथ ताल्लुक क्या है, रिश्ता क्या है, वो उखुवत और भाईचारे का रिश्ता है। आज हम देख लें जहां भी चले जाएं बदगुमानी ही बदगुमानी नजर आएगी। घर को ले ले, घर के अफराद एक दूसरे के बारे में बदगुमानी का शिकार, खामंद बीवी के बारे में, बीवी खामंद के बारे में, वालिद औलाद के बारे में और औलाद अपने वालिदैन के बारे में। अगर वालिदैन थोड़ा सा डांट टपट कर दें, समझाने की बात कर दें, औलाद समझती है कि सबसे बड़े दुश्मन यही मेरे वालिदैन। ये बदगुमानी नहीं है? बदगुमानी और क्या? हालांकि जो वालिदैन होते हैं, वालिदैन मां और बाप जो होते हैं, वो कायनात के अंदर मेरे और आपके जिसके भी मां बाप हयात हो उसके सबसे बड़े खैर का उसके वालिदैन होते हैं। इसी तरह मदारिस के अंदर चले जाए, स्कूल के अंदर चले जाए, उस्ताद शागिर्दों के बारे में और शागिर्द उस्तादों के बारे में, दफ्तर में चले जाए वहां पर भी यही हाल होगा। जो वहां का मुंतजिम है, वहां का बड़ा है, वहां का सरबरा है, उमूर की निगरानी करने वाला है, वो अपने जो उसके मातहत हैं उनके बारे में बदगुमानी का शिकार, और जो उसके मातहत हैं वो अपने उस बड़े के बारे में, उस मुंतजिम के बारे में जो उनका सरबरा है उसके बारे में बदगुमानी का शिकार। इसी तरह एक दूसरे के साथ काम करने वाले वो भी बदगुमानी का शिकार है। अलगर्ज जहां भी चले जाए, हत्ता के इस गुनाह ने मस्जिद में भी लोगों का पीछा नहीं छोड़ा, मस्जिद में भी लोगों का पीछा। वो कैसे? नमाज के इंतजार में नमाजी बैठे हैं, इंतजार कर रहे इमाम साहब की, इमाम साहब एक दो मिनट लेट हो गए तो अब इधर से शुरू हो गया बदगुमानी। ये तो है ही ऐसा, हमेशा लेट करता है, पता नहीं क्या है इसको, ये बदगुमानी है कि नहीं है? और ये सिर्फ बदगुमानी नहीं होती, ये बात याद रखिए, बदगुमानी
अपने साथ बहुत कुछ लाती है। फिर जब बदगुमानी आती है तो फिर जासूसी भी लाती है, बदगुमानी आती है तो फिर तोहमत लगाना, दूसरों पर झूठ बोलना, ये भी आता है। और जब बदगुमानी आती है तो फिर गीबत, चुगलखोरी, इतने बड़े बड़े गुनाह आते हैं इसके साथ। सिर्फ बदगुमानी नहीं आती, इसी वजह से बहुत सारे उलमा ने, खास तौर पर वो उलमा जिन्होंने कबीरा गुनाहों के बारे में किताबें तहरीर की हैं, उन्होंने बदगुमानी को कबीरा गुनाहों में से कबीरा गुनाह शुमार किया कि किसी मुसलमान के बारे में बुरे ख्यालात रखना, बुरी जहनीयत का हामिल होना और अपने जहन के अंदर बुरी सोच रखना, यह कबीरा गुनाहों में से कबीरा गुनाह, बहुत बड़ा गुनाह, क्योंकि इसका अंजाम यह सब कुछ होता है। तो अलगर्ज यह बदगुमानी फैली हुई, अगर किसी बंदे ने किसी को सलाम किया और उसने उसका जवाब नहीं दिया तो अब इसने बदगुमानी करनी शुरू कर दी। एक बंदे ने खुद मुझसे वाकया बयान किया, उनैसा जालियात के अंदर जुमे का दर्स था, दर्स खत्म होने के बाद आया मिलने के लिए, सलाम किया, सलाम करने के बाद कहने लगा कि आज 7 साल के बाद मैं इस जालियात के अंदर दोबारा आया हूं। वजह पूछी, क्यों? खैरियत थी, 7 साल क्यों नहीं आए, सबब क्या था? उसने कहा 7 साल पहले जो यहां पर मौलाना थे, मैंने उनको सलाम किया, उन्होंने मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया था, लिहाजा मैंने आना ही छोड़ दिया और 7 साल के बाद आ जाया। ये किसका नुकसान कर रहा है बंदा? और किसी को फोन लगाया, फोन किया, उसने फोन नहीं उठाया तो बदगुमानी शुरू हो गई। बड़े बन गए हो, बड़ी नौकरी वाले हो, फुलां है फुलां है, ये सारी की सारी बदगुमानी की सूरतें। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है और उखुवत और भाईचारे को खत्म करने वाला है, इत्तिफाक और इत्तिहाद को पारा पारा करने वाला है, और इस गुनाह के होते हुए कभी भी मुसलमान आपस में एक दूसरे के खैरखा नहीं बन सकते, उनका आपस में इत्तिफाक और इत्तिहाद नहीं हो सकता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब के अंदर बिलखुसूस इसकी मुजम्मत फरमाई। अल्लाह ताला सूरह हुजरात में फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, ऐ ईमान वालो, अल्लाह ने किनको कहा है? ऐ ईमान वालो, ऐ ईमान का दावा करने वालो, इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, बहुत सारे गुमान से इज्तिनाब करो, इन्न बअज़ज़्ज़न इस्म, क्योंकि बाज गुमान गुना होते हैं। बाज गुमान यानी जब गुमान बदगुमानी बन जाए तो वो गुना है। इब्ने जरीर तबरी रहमतुल्लाह इस आयत की तफसीर में, अपनी तफसीर में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा का ये फरमान नकल करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, नहल्लाहुल मुमिना अन यज़ुन्न बिल मुमिनी शर्रा, अल्लाह ने एक मोमिन को इस चीज से रोक दिया है कि वो दूसरे मोमिन के बारे में बुरा गुमान रखे, अल्लाह ने रोक दिया। और फिर फरमाते हैं अल्लाह ने ये जो फरमाया, इन्ना बादा दन इस्म, के बाज गुमान गुनाह होते हैं और गुनाह की तरफ ले जाते हैं इंसान को, फरमाते हैं क्योंकि अल्लाह ने इससे रोक दिया है, अब इससे रोकने के बावजूद भी अगर कोई किसी मोमिन के बारे में बदगुमानी करता है, बुरी जहनीयत रखता है, तो यकीनी बात है उसने उस चीज का इर्तिकाब किया जिससे अल्लाह ने रोका था, और जिस चीज से अल्लाह रोक दे अगर वो काम बंदा करता है तो यही गुनाह होता है, ये गुनाह होता है। और फिर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जब उनके फरामीन को पढ़ते हैं तो मुतअद्दिद अहादीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बदगुमानी की मुजम्मत फरमाई और इससे इज्तिनाब करने का हुक्म दिया। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्ना ज़न्न अकज़बुल हदीस, कि लोगों अपने आप को बदगुमानी से बचाओ, अपने आप को बदगुमानी से बचाओ, फ़इन्ना ज़न्न अकज़बुल हदीस, क्योंकि बदगुमानी सबसे ज्यादा झूठी बात होती है, सबसे बड़ा झूठ होता है ये बदगुमानी रखना किसी मोमिन के बारे में,
और इसी तरह से किसी ईमान वाले के बारे में, किसी कलमा पढ़ने वाले के बारे में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज के साथ इस बदगुमानी की मुजम्मत फरमाई है और फरमाया, लोगों इस बदगुमानी से अपने आप को बचाओ। इसी तरह इमाम बहकी रहमतुल्लाह शुअब अल ईमान में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से इस हदीस को रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार काबा की तरफ देखा, बैतुल्लाह की तरफ देखा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह को मुखातब करते हुए फरमाया कि ऐ काबा, मा आदमा की, बड़ा आजमत वाला है तू, तेरा मकाम बड़ा अजीम है, वमा आदमा हुरमता की, और तेरी हुरमत और एहतराम भी बड़ा अजीम है, तेरी भी अजमत है, तेरे एहतराम की भी अजमत है। लेकिन एक बात याद रखना, अल्लाह ने एक मोमिन को तुझसे ज्यादा एहतराम दिया है। तेरा मकाम अपनी जगह पर, तेरी अजमत अपनी जगह पर, तेरा एहतराम अपनी जगह पर, लेकिन एक मोमिन अल्लाह के नजदीक तुझसे भी ज्यादा एहतराम वाला है, मोहतरम है, अजमत वाला, मकाम वाला है। वो इस वजह से फ़इन्नल्लाह हर्रमा मिनकी बिवाहिदतिन, अल्लाह ताला ने तुझको सिर्फ एक चीज की वजह से एहतराम दिया है। किस वजह से? कि तुझे अल्लाह का घर कहा जाता है और तेरी निस्बत अल्लाह की तरफ की जाती है और अल्लाह तबारक वताला ने हुक्म दिया है कि इस घर का तवाफ करो, यहां पर आकर उमरा करो, यहां पर आकर हज करो। इस वजह से अल्लाह ने तुझे एहतराम दिया है। वह हर्रम मिनल मुमिनी सलासा, और अल्लाह ने मोमिन को तीन चीजों की वजह से एहतराम दिया है। तीन चीजों की वजह से एहतराम दिया है। वो कैसे? अल्लाह तबारक वताला ने मोमिन का माल भी एहतराम वाला बनाया है, यानी हराम है किसी मुसलमान के लिए कि वो किसी मुसलमान का माल नाहक तरीके से खाए, और अल्लाह ने इसके खून को भी काबिल एहतराम बनाया है, किसी के लिए जायज नहीं है कि वो किसी का खून नाहक बहाए, नाजायज तरीके से बहाए। और तीसरी चीज जिसकी वजह से अल्लाह ने मोमिन को एहतराम दिया है, वह बिही सौ, अल्लाह तबारक व ताला ने इतना भी हराम कर दिया है कि एक बंदा किसी मोमिन के बारे में बदगुमानी करे। अल्लाह ने इस तरह से भी मोमिन को एहतराम दिया है। तो जो बंदा एक मोमिन के बारे में बदगुमानी कर रहा है, बुरी जहनियत रखता है, अजीबो गरीब जहन उसके बारे में बनाया हुआ है, तो गोया कि अल्लाह उसको एहतराम देना चाहता है और यह कहता है नहीं नहीं मैंने इसको एहतराम नहीं देना। यही मतलब होगा ना फिर, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस तो यही बता रही है कि अल्लाह ने मोमिन को तीन चीजों की वजह से एहतराम दिया है। एक, उसका खून हराम किया, दूसरा उसका माल हराम किया, और तीसरा इस बात को भी हराम ठहराया है कि कोई बंदा मुसलमान के बारे में बदगुमानी रखे, बुरी जहनियत रखे, बुरी सोच रखे। अल्लाह ने इस चीज को हराम कर दिया। यह मोमिन का एहतराम है, यह मुसलमान का मकाम है और यह मुसलमान की शान है, अजमत है कि अल्लाह तबारक वतआला ने इतनी भी किसी को इजाजत नहीं दी कि वो किसी मुसलमान के बारे में बदगुमानी करे। हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, कौन है हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा जो जन्नती औरतों के सरदार होंगी, उनके लख्त जिगर हैं, उनके फर्जंद हैं। कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कुछ कलिमात बातें याद की, उनमें से एक ये भी थी, दा मा युरीबुका इला मा ला युरीबुक, कि जो चीज़ आपको शक के अंदर डालती है, आपको गुमान के अंदर डालती है, आपको शुबे के अंदर डालती है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसको छोड़ दो। जो चीज़ आपको गुमान में, शक में, वसवसे में, शुबे के अंदर डाल रही है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म दिया उसको छोड़ दो। इला मा ला युरीबुक, उस चीज की तरफ जो आपको शक में नहीं डालती, यानी ऐसी बात अपने जहन के अंदर लाई ना जो आपके जहन के अंदर शकूक व शुबहात और बदगुमानियां ऐसे गुमान पैदा करती हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसी चीज को छोड़ दो। यह हजरत हसन कहते हैं मैंने अपने नाना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात को याद किया। इसी तरह
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے جس کے راوی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایسی حدیث سنی، اللہ نے اس حدیث کی وجہ سے مجھے بڑا فائدہ دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر فرمان، جس جس فرمان پر مسلمان عمل کرتا ہے اس کا فائدہ ضرور ملے گا۔ ٹھیک ہے دنیا میں وقتی طور پر نہ ملے، آگے چل کے ملے گا، یہاں پر نہ ملے تو قیامت کے دن، قیامت کے دن تو یقینی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے ایک ایسی حدیث سنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جس نے مجھے بڑا فائدہ دیا، بڑا نفع پہنچایا۔ وہ حدیث کیا تھی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان الامیر اذا ابتغى الريبة فی، کہ جب امیر، ایک حاکم، ایک خلیفہ اپنی رعایا کے اندر شکوک و شبہات کو تلاش کرنا شروع کر دے، بدگمانیاں، ایسے امور تلاش کرنا شروع کر دے، تو اللہ کے رسول نے فرمایا افسدہم، وہ خلیفہ اپنی رعایا کو بگاڑ کے رکھ دے گا، کبھی ان کی اصلاح نہیں کرے گا۔ اس انداز سے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بدگمانی کی مذمت فرمائی، مذمت فرمائی اس کی۔ اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب خاص طور پر سفر سے واپس آتے تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کر دیا تھا صحابہ کو کہ جب کوئی لمبا عرصہ، کچھ دن اپنے گھر سے باہر رہا ہو، تو اللہ کے رسول نے فرمایا اچانک اپنے گھر والوں کے پاس نہ جائے، یتخبرہم او یطلب اثراتہم، اس نیت سے اچانک نہ گھر میں جائے کہ کہیں ان کی چوری پکڑوں، کو ان کی غلطی دیکھوں۔ یہاں بدگمانی آتی تھی نا، تو اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں، اس طرح نہیں کرنا۔ تو بدگمانی کا ایک شبہ سا پیدا ہو رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی مذمت فرما دی اور اس سے صحابہ کرام کو روک دیا کہ آپ نے ایسے نہیں کرنا۔ اور بعض مسلمان ایسا کرتے ہیں، ایسا کرتے ہیں، یا تو خود کرتے ہیں یا پھر کسی کی ذمہ داری لگاتے ہیں اپنی اولاد کے بارے میں، اپنے گھر والوں کے بارے میں۔ نہیں، اللہ کے رسول نے روکا اس۔ اگر آپ واقعی مخلص ہیں اپنی اولاد کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، اور ان کی تربیت کرنا چاہتے ہیں تو مخلص ہو کر کریں، لیکن شریعت کے دائرے میں رہ کر کریں، انشاءاللہ آپ کی محنت ضائع نہیں جائے گی۔ لیکن بندہ وہ کام تو نہ کرے جسے شریعت نے روکا ہے، یا کرتا رہے، ہرگز نہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز سے بھی روک دیا ہے، اللہ کے رسول نے منع فرما دیا اس چیز سے، کیونکہ اس سے بھی بدگمانی کے داخل ہونے کا اندیشہ موجود تھا۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم سفر سے واپس آؤ تو پھر اچانک اپنے گھر والوں کے پاس نہ جاؤ۔ ہاں، اب موبائل کا دور ہے، بندہ اگر پہلے سے اطلاع کر دیتا ہے تو علیحدہ بات ہے، اصل مقصد تو یہ ہے نا روکنے کا کہ اچانک بندہ نہ جائے، اس نیت سے، اس ارادے سے کہ کہیں ان کی خیانت، کوئی چوری اور ان کی کوئی غلطی پکڑ لوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چیز سے منع فرمایا ہے۔ تو جب اللہ تعالی نے خود بدگمانی کی مذمت فرمائی اور اس سے اجتناب کرنے کا حکم دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی جیسا ہم نے سنا اس کی مذمت فرمائی اور اس سے اجتناب کرنے کا حکم دیا، ہر اس چیز سے، ہر اس کام سے جو شک اور شبے میں، گمان کے اندر، بدگمانی میں مبتلا کرنے والا ہے، اس کو چھوڑنے کا حکم دیا۔ تو لہذا اسلام کا یہ مزاج ہے، آپ آیات اٹھائیں کئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی متعدد احادیث آپ کو دیکھنے کو ملیں گی کہ جہاں پر بھی بدگمانی کا ادنا سا شائبہ پیدا ہونے کا خدشہ تھا، اللہ تبارک و تعالی نے بھی اس کو دور کر دیا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو دور کر دیا۔ اتنا اہتمام کیوں؟ شروع میں عرض کیا تھا کہ یہ بدگمانی جب آتی ہے تو بہت کچھ لے کر آتی ہے، بہت کچھ لے کر آتی ہے۔ جن لوگوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی تھی، عبداللہ بن ابی اور اس کے ساتھیوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر زنا کی تہمت لگائی تھی، بدکاری کی تہمت لگائی تھی، تو ان لوگوں کے ساتھ، ان کی باتوں میں آ کر بعض مسلمانوں سے بھی ایسی بات غلطی سے اپنی زبان سے نکل گئی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا ان کی اصلاح کرتے ہوئے؟ کہ جب ان اہل ایمان کو پتہ چل گیا تھا
और ये बातें उन्होंने सुनी थी तो इन्होंने अपने बारे में अच्छा गुमान क्यों नहीं किया और ये क्यों नहीं कहा सुबहानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम, ऐ अल्लाह तू पाक है, ये तो बहुत बड़ा बोहतान है, ये तो वाज़े तौर पर बोहतान है। अर्ज करने का मकसद यह है, बंदा जब बदगुमानी रखता है तो फिर इस मकाम तक भी पहुंच जाता है कि अब्दुल्ला बिन उबई और उसके साथियों की बातों में आकर बाज मुसलमानों की जबान से भी वो बातें निकल गई जो वो बदगुमानियां कर रहे थे। बशर थे ना, इंसान थे, गलती हो गई और अल्लाह तबारक व तआला ने कानून बनाना था, इस्लाह फरमानी थी। तो ये नतीजे होते हैं बदगुमानी के, और यही वजह होती है कि बाज लोग ऐसी बदगुमानी की राह पर चलते हैं कि बड़े बड़े नेक और दीनदार किस्म के लोग उनके बारे में बदगुमानी का शिकार होते हैं। यह कोई मामूली मामला नहीं है, बड़ा खतरनाक गुनाह, बड़ी खतरनाक चीज है। इसलिए जब भी इतना सा शायबा और थोड़ा सा इसके बारे में जब एक रास्ता खुल रहा था, इस्लाम ने उस रास्ते को बंद करने का हुक्म दे दिया। सही बुखारी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह किताब तफसीर में और सूरह बरा सूरह तौबा की तफसीर बयान करते हुए इस हदीस को हजरत अबू मसूद अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत करते हैं। हजरत अबू मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जब हमें सदका करने का हुक्म दिया गया तो एक सहाबी जिनका नाम था अबू अकील, वो सदका करने के लिए आधा सा खजूर लेकर आए। सा जानते हैं ना, 2 किलो से कुछ ऊपर इसका वजन बनता है। आधा सा बतौर सदका लेकर आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के अंदर कि ये बतौर सदका कबूल कर लें। एक और सहाबी आए और कहते हैं कि वो उनसे कुछ ज़्यादा लेकर आए, और एक रिवायत में एक सा पूरा लेकर आए, यानी 2 किलो से कुछ ऊपर खजूर लेकर आए। तो मुनाफिकीन क्या कहने लगे, पहले बंदे के बारे में कहने लगे जिसने आधा सा दिया था, इन्नल्लाह ला गनीयुन अन सदकति हादा, ये जो आधा सा खजूर लेकर आ रहा है अल्लाह को इसके सदके की कोई ज़रूरत नहीं। यानी इस तरह कह लें कि उनके कहने का मकसद ये था, अब ये देख लो इसके आधा सा देने से इस्लाम को गलबा मिल रहा है, यानी कहने का ये मकसद था। और दूसरे सहाबी जो एक सा लेकर आए उसके बारे में कहने लगे, ये तो एक सा इसलिए दे रहा है क्योंकि लोगों को दिखा रहा है, वरना इसकी नीयत सदका करने की नहीं है। अब बदगुमानी आई ना, बदगुमानी पैदा हो रही थी। ये तो मुनाफिक थे, बात कर रहे थे, लेकिन ऐन मुमकिन था मुनाफिकीन की इन बातों की वजह से किसी मुसलमान के दिल के अंदर अदरा सा शुबा पैदा होता उस सहाबी के बारे में कि शायद इसने ये एक सा खजूर का लोगों को दिखाने के लिए दिया हो। अल्लाह ने सूरह तौबा के अंदर आयत नाज़िल फरमाई, الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في صدقاتهم والذين لا يجدون الا جهدهم, कि मुनाफिक तो वो हैं कि जो उन अहले ईमान पर तानो तशनी करते हैं उनके सदकात के बारे में, जो अपनी खुशी खुशी सदका देते हैं, और वो अहले ईमान जो मेहनत करके कोशिश करके मजदूरियां करके अल्लाह के रसूल को आकर सदका देते हैं, और ये बेईमान मुनाफिक उनके ऊपर तानो तशनी करते। अल्लाह ताला ने कुरान नाजिल फरमा दिया, हालांकि मुनाफिकीन की बात थी, मुनाफिकीन ने इस चीज का इजहार किया था, लेकिन अदना सा शुबा पैदा होने का खदशा था ना, अल्लाह ने उस रास्ते को भी बंद कर दिया, उस रास्ते को भी बंद कर दिया। और आज तो माशाल्लाह पूरे कई लोग, यानी अल्लाह तबारक बताला देखे, एक सहाबी के बारे में मुनाफे कह रहे इसने एक साल रियाकारी के लिए दिया है, और आज तो कई लोग हैं जो कहते हैं सहाबा थे ही नौज बिल्ला काफी। अल्लाह तबारक बताला ने फौरन कुरान नाजिल फरमाया और उस अदने से शुबे को भी खत्म कर दी। बदगुमानी का जो थोड़ा सा रास्ता खुल रहा था उसको भी खत्म कर दिया। इसी तरह से बुखारी में है, हजरत जैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु, ये छोटी उम्र के सहाबी थे, तो कहते हैं एक जंग के अंदर हम गए, तो गलबन खैबर की जंग थी, उससे वापसी के ऊपर अब्दुल्लाह बिन उबई जो मुनाफिकीन का सरदार था उसने बातों बातों में कहा कि अगर हम मदीना वापस लौट गए तो लयुख्रिजन अल-अअज़्ज़ु मिनहा अल-अज़ल, तो जो मुअज़्ज़ज़ है, यानी अपने आप को मुअज़्ज़ज़ कह रहा था, जो मुअज़्ज़ज़ है वो जलील को निकाल देगा। ये जुमले उसने कहे, और ये भी कहा
لا تنفقوا على من عند رسول اللہ حتى ينفذوا، کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں ان پر مال خرچ نہ کرو، مال خرچ کرو گے نہیں، ان کے اپنے پاس ہے کچھ نہیں، یہ بکھر جائیں گے، ان کا اتفاق ختم ہو جائے گا۔ یہ اس بدبخت نے دو جملے کہے۔ حضرت زید بن ارقم یہ باتیں سن رہے تھے۔ حضرت زید نے کہا کہ تو منافق ہے اور میں تیری بات اللہ کے رسول کو ضرور بتاؤں گا، اللہ کے رسول کو بتاؤں گا، یہ جو باتیں تو نے کی ہیں، بد زبانی کی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں۔ حضرت زید نے آ کر بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ایسے آپ کے بارے میں باتیں کر رہا تھا۔ ادھر سے عبداللہ بن ابی بھی آ گیا۔ عبداللہ، حضرت زید چھوٹی عمر کے صحابی تھے اور یہ بڑی عمر کا بندہ تھا، تو جب اس نے یہ بات سنی کہ میری شکایت تو لگ چکی ہے، صحابی نے بتا دیا، حضرت زید نے بات پہنچا دی ہے، اس نے بڑی پکی قسم اٹھائی، مکر گیا، میں نے کچھ کہا ہی نہیں تھا، مکر گیا اور ایسی قسم اٹھائی، سب نے یقین کر لیا اور لوگوں کو یہ گمان ہوا کہ زید نے جھوٹ بولا ہے۔ لوگوں کو، صحابہ کرام کو گمان ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ زید نے، اب بندہ اتنا بڑی عمر والا ہے، پکی قسمیں اٹھا رہا ہے اور اپنی صفائی دے رہا ہے، یہ تھوڑا سا گمان پیدا ہوا حضرت زید کے بارے میں لوگوں کے ذہن کے اندر۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ منافقین کی پہلی آیات نازل فرما دی، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، یہ اللہ نے پہلی 10-12 آیتیں نازل فرما کے عبداللہ بن ابی اس کے ساتھیوں کا پول کھول کے رکھ دیا، اور جو جملے اس نے کہے تھے بعین ہی وہی جملے اللہ نے قرآن بنا کر نازل فرما دیے اپنے پیغمبر کے صحابی کا دفاع کرنے کے لیے۔ اب ادرا سے شبہ پیدا ہو رہا تھا لیکن اللہ نے اس کو باقی نہیں رکھا، کیونکہ اگر کوئی ایسی بات باقی رہ جاتی، ابھی تو کوئی بات نہیں ہے نا صحابہ کے اندر، کوئی ایسی چیز نہیں تھی، تو لوگ آج اتنا کچھ کر رہے ہیں، اتنا کچھ کہہ رہے ہیں، ان کے بارے میں مرتد ہو گئے تھے، کافر ہو گئے تھے، منافق تھے، وغیرہ وغیرہ تھے۔ اگر محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے بارے میں کوئی ایسی چیز باقی رہ جاتی تھی تو لوگوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کرنا تھا۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جب یہ آیتیں نازل ہوئیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت زید کی دیکھ کر طرف مسکرائے اور آپ نے فرمایا ان ربک قد صدقك یا زید، اے زید اللہ نے تیری تصدیق کے اندر قرآن نازل فرما دیا ہے۔ ادنا سا شبہ، یہ ایک صحابی کے بارے میں لوگوں کو ہونے لگا تھا، ہوا نہیں تھا، خدشہ تھا کہ لوگ اس کو سمجھنے لگے کہ کس نے جھوٹ بولا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو دور فرما دیا اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی صفائی عرش نازل فرما دی اور اس کو قیامت تک کے لیے قرآن بنا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس چیز کا اہتمام کیا ہے، خود اس چیز کا اہتمام کیا ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے اندر، آپ کی حدیث کے اندر تو اس کی متعدد مثالیں ملتی ہیں۔ مثلا صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک اعرابی آیا دیہات کا رہنے والا، تو وہ آ کر کہنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری بیوی نے کالے رنگ کا بچہ جنا ہے، میری بیوی نے کالے رنگ کا بچہ جنا ہے، یعنی اس کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے۔ گمان پیدا ہوا نا، یہاں پر بات آئی کہ میں گورے رنگ کا، بیوی بھی گورے رنگ کی، اور یہ کالا کہاں سے آ گیا، گمان پیدا ہوا اور چلا آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ میری بیوی نے کالے رنگ کا بچہ جنم دیا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی زبردست مثال دے کر اس کو سمجھایا، آپ نے فرمایا تیرے پاس اونٹ ہیں؟ کہنے لگا ہاں ہیں۔ کس رنگ کے ہیں؟ کہنے لگا سرخ رنگ کے بھی ہیں، خاستری رنگ یعنی مٹیالا رنگ جو ہوتا ہے، سیاہی مائل رنگ جسے ہم کہتے ہیں، اس رنگ کے بھی ہیں، یعنی سرخ، سیاہی مائل، یہ ہر قسم کے اونٹ موجود ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا یہ بتا، یہ سرخ اونٹوں کے اندر سیاہی مائل اونٹ کہاں سے آ گیا؟ اونٹ تو تیرے سارے سرخ ہیں، یہ سیاہی مائل کہاں سے آ گیا اس میں سے؟ اس نے کہا ہو سکتا ہے کہ اس اونٹ نے اپنے باپ دادا کسی کی رگ کو کھینچا ہو، اس کی شکل پر گیا ہو۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر اونٹ کھینچ سکتا ہے تو تیرا بچہ بھی ہو سکتا ہے کسی کی شکل پر گیا ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گمان کو، اور اگر آج کوئی ہوتا تو اس کی تو بریکنگ نیوز بن جاتی، ایسے ہی ہے نا۔
ऐसे ही है ना, उसके हाथ में तो जनाब ऐसा हथियार आ जाता कि वो तो किसी की भी ना सुनता फिर। और आज तो कई मुसलमान मर्दों का और खास तौर पर कई मुसलमान औरतों का काम ही यही, बदगुमानियां पैदा करना और इस किस्म के बातिल किस्म के शकों को शुभात घरों के अंदर पैदा करना, और इसी तरह से सास और बहू के दरमियान चुगलियां करके गिबते करके ये सारे के सारा माहौल पैदा करना। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उस बंदे के बारे में, लैसा मिन्ना मन खब्बब इमरातन अला ज़ौजिहा, कि जो बंदा किसी औरत को उसके खामंद के खिलाफ उकसाता है वो हम में से नहीं है, वो हम में से नहीं, वो हम में से नहीं है, अल्लाह के रसूल ने इतना तक फरमाया है। लेकिन आज मुसलमान है कि पता नहीं क्या कुछ करने पर तुले। नबी अलैहिस्सलाम ने यह नहीं फरमाया कि हां हो सकता है जाकर मामले की तहकीक कर, ये कर वो कर, नहीं, बल्कि वहां पर अदना सा शुबा पैदा हो रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े अहसन अंदाज से इस चीज को खत्म कर दिया। इस चीज में भी अल्लाह के रसूल हमारे लिए उसवे हसना है कि नहीं है? है हमारे लिए उसवे हसना। बदगुमानी अगर उसका खदशा अदना सा भी पैदा हो रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मिटाया। और आज कई लोगों का मशगला यही, इधर की बात उठाकर उधर और उधर की बात उठाकर इधर, घरों को बर्बाद करना। और कई लोग बदगुमानियां पैदा करने वाले, उनकी बदगुमानी पैदा करने की वजह से कई मुसलमान मर्दों ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी, और कई औरतें इसी बिना पर, हालांकि मामले की जब तहकीक हुई कुछ भी नहीं था, सिर्फ बदगुमानी थी, गीबत थी, चुगलखोरी थी, लेकिन इसी बिना पर औरत बगावत करने पर उतर आई अपने खामद के खिलाफ, अपने ससुराल वालों के खिलाफ। ये सब इतने बड़े बड़े जुर्म कहां से हो रहे हैं? ये बदगुमानी जिसको हम छोटा समझते हैं, ये चिंगारी है, ये ऐसी चिंगारी है कि जिसको अगर लगा दिया जाए तो बड़ी बड़ी आग इससे भड़क उठती है। और जो खामंद और बीवी को जुदा करवाने वाला है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपने सुनी होगी सही मुस्लिम में, मुख्तसरन उसको अर्ज कर दूं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इबलीस जो बड़ा शैतान है सबका, वो अपना तख्त कहां रखता है? समंदर पर। और फिर अपने लश्कर भेजता है, अपने चेले भेजता है अपना काम करने के लिए, और फिर वो उनकी रिपोर्ट वसूल करता है कि तूने क्या किया, तूने क्या किया। तो एक बंदा आता है और एक शैतान आता है उनमें से, कहता है मैंने ये किया, दूसरा आता है मैंने ये किया, वो कहता है ठीक किया लेकिन कुछ बड़ा नहीं किया तूने, बड़ा कारनामा नहीं किया। और हत्ता के आखिर में जो आता है शैतान, वो कहता है कि मैंने तो ऐसा काम बिगाड़ा और ऐसा काम बिगाड़ा, मैंने मर्द और उसकी बीवी के दरमियान ऐसा झगड़ा कराया, उस वक्त तक नहीं छोड़ा हत्ता के मर्द ने अपनी बीवी को तलाक दे दी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इबलीस अपने तख्त से उठता है, अपनी जगह से उठता है और उसको सीने से लगाता है, उसको बोसा भी देता है, कहता है अंता अंता, जो काम तूने किया है तेरे जैसा काम किसी और ने नहीं किया। तो इसलिए मुसलमान मर्दों को औरतों को अल्लाह से डरना चाहिए, शैतान का काम मुसलमान कर रहा। और जो सबसे ज्यादा महबूब काम शैतान को, जिसके ऊपर इस काम के करने वाले अपने चेले को गले लगा रहा है, चूम रहा है, बोसे दे रहा है और उसको शाबाश दे रहा है, वो मुसलमान कर रहा है। मुसलमान मर्द है, औरत है, इस काम के अंदर लगे हुए, और उन्होंने गोया कि अपनी जिंदगी का मकसद यही बना लिया है, लोगों के घरों को तबाह करना, बर्बाद करना। और तब तक चैन से नहीं बैठते जब तक किसी के घर के अंदर झगड़ा करा के ना बैठे। यह नबी अलैहिस्सलाम की सीरत है, यह आपकी तालीम है, यह भी आपकी सुन्नत है कि जब कोई अदना सा शुबा पैदा होने लगे तो फिर मुसलमान को चाहिए कि उसका फौरन सत्यापन करे, बदगुमानी करनी ना शुरू कर दे, बुरी जहनियत ना रखे, बल्कि उसके बारे में अपने जहन को साफ रखे और इसको शैतान का वसवसा और हमला समझे और उसके उस अल्लाह ताला की उससे पनाह मांगे। यह नबी अलैहिस्सलाम का तरीका है। सही मुस्लिम में हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस मौजूद है, वो कहते हैं कि हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर में कुछ लोग आए और उनकी बीवी हजरत अस्मा बिनते उमैस घर के अंदर मौजूद थी, बनू हाशिम के लोग थे, हजरत अबू बकर के रिश्तेदार थे, कोई गैर नहीं थे,
वो उनके घर के अंदर आए, हजरत बकर मौजूद नहीं थे। तो जब आप वापस तशरीफ लाए तो उन बंदों को अपने घर में देखकर आपने अच्छा ना समझा इस चीज को, तो आए नबी अलैहिस्सलाम के पास। अब हजरत बकर सिद्दीक को भी देखें कि किसके पास आए। अब ये नहीं कहा कि अगर इसको अच्छा नहीं समझा तो बीवी को मारना पीटना शुरू कर दिया, ये करना शुरू कर दिया, नहीं। नबी अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा, अल्लाह के रसूल, ऐसे ऐसे मामला हुआ है और मेरा जो जहन है वो खैर का ही है, मेरे जहन के अंदर कोई बुरी बात नहीं, मेरा जहन बिल्कुल साफ है। नबी अलैहिस्सलाम ने जब ये बात सुनी, हालांकि हजरत बकर सिद्दीक का जहन बिल्कुल साफ था और इसके अंदर कोई शक नहीं था, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने फिर भी फरमाया कि ऐ अबू बकर, इन्नल्लाह कद बर्राहा मिन ज़ालिक, तेरी बीवी हजरत अस्मा बिनते उमैस को अल्लाह ने इस चीज से बरी कर दिया है, अल्लाह ने उसको पाक दामन बनाया है और उसके अंदर इस किस्म का कोई अदरा सा शुबा नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन पहले से साफ था, मजीद उसको साफ कर दिया। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, मिंबर के ऊपर चढ़े और सहाबाए किराम को यह फरमाया कि लोगों, आज के बाद कोई बंदा भी किसी और के घर ना जाए जब तक कि उसके पास चार पांच बंदों की जमात ना हो, ताकि किसी को कोई शक और शुबा पैदा ना हो। नबी अलैहिस्सलाम, हालांकि यहां पर शुबे की गुंजाइश भी नहीं थी, हजरत बकर सिद्दीक खुद कह रहे हैं कि मेरा जहन बिल्कुल, इरादा मेरा बिल्कुल सही है, लेकिन मामला इस तरह से हुआ है कि मैं गया हूं घर के अंदर, मैंने इस चीज को अच्छा नहीं समझा। आखिर बताया, नबी अलैहिस्सलाम ने मजीद इस चीज के ऊपर उनको तालीम दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सिखाया। इसी तरह खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार, जैसा कि सही बुखारी की हदीस है, इतकाफ के अंदर बैठे हुए थे, इतकाफ में बैठे हुए थे, आपकी ज़ौजा मोहतरमा हजरत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो तशरीफ लाई, आपके पास बैठी रहीं, आपके खेमे में बातें करती रहीं। तो रात थी, वक्त काफ़ी सारा हो गया, मस्जिद से उनका घर थोड़ा फासले पर था, तो नबी अलैहिस्सलाम खुद तशरीफ ले गए उनको घर तक छोड़ने के लिए। तो इतकाफ वाला बंदा अगर उसके साथ ऐसा मामला पेश आता है तो वो अपनी बीवी को घर तक छोड़ने के लिए जा सकता है, लेकिन उतनी हद तक। तो नबी अलैहिस्सलाम जा रहे, हजरत सफ़िया आपकी ज़ौजा मोहतरमा भी आपके साथ है, आप उनसे बातें कर रहे थे, दो अंसारी सहाबी वहां से गुजरे, उनका गुजर हुआ, तो नबी अलैहिस्सलाम और हजरत सफ़िया को जब उन्होंने देखा तो पहचान गए, वो तेज तेज चलने लगे। सहाबा किराम की हया का ये आलम, तेज तेज चलने लगे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अला रिसलिकुमा, ठहर जाओ, रुक जाओ। तो वो सहाबा, दोनों सहाबी ठहर गए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नहा सफ़िया तो बिन्तु हुयै, ये जो औरत मेरे साथ है ये मेरी बीवी सफ़िया बिन्तु हुयै है, औरत जो मेरे साथ है वो मेरी बीवी सफ़िया बिन्तु हुयै है। वो सहाबी अल्लाह के रसूल को कहने लगे, अल्लाह के रसूल, आपके बारे में हम ऐसा गुमान करेंगे, आपके बारे में ऐसे सोचेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ऐसी बात नहीं है, वलाकिन शैताना यजरी मिनल इंसानी मजरत दम, लेकिन शैतान इंसान में खून की तरह गर्दिश करता है, फखिफ्तु अन यखदिफा फी कुलूबिकुमा शर्रा, मुझे डर लग गया कि कहीं तुम्हारे दिल के अंदर बदगुमानी न डाल दे। इसलिए अल्लाह के रसूल ने उन सहाबा दोनों सहाबियों को रोका और फरमाया कि ये मेरी बीवी सफ़िया है, ताकि उनके जहन के अंदर, दिल के अंदर शैतान इतना सा शुबा भी पैदा ना कर सके। अब सहाबा किराम का दिल तो अल्लाह के रसूल के बारे में साफ था ना, कोई ऐसी बात तो नहीं थी, लेकिन फिर भी ये देख, हम गौर करते रहे। और आज तो हमारी ये दलील होती है, नहीं नहीं आपको क्या पता, मैं आपसे ज्यादा जानता हूं, वो तो है ही ऐसा, मुझसे ज्यादा उसको कौन जानता है, और बदगुमानी के ऐसे बड़े बड़े पहाड़ खड़े किए कि उसको खत्म करने का दिल ही नहीं चाहता। और बंदा ना किसी की फिर नसीहत सुनता है, ना किसी की बात सुनता है। और मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं, बाज़ उलमा और दीनदार किस्म के लोगों के बारे में लोग अजीबोगरीब किस्म की बदगुमानियां करते, अजीबोगरीब किस्म की जहनियत रखते,
हालांकि वो उलमाए हक हों, वो दीनदार हों, वो वाकई उनके अंदर दीन हो, तकवा हो, इसके बावजूद भी जितने उनको दलाल देते रहो, जितना समझाते रहो, वो समझने के लिए तैयार नहीं होंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने इतना सा एक रास्ता अगर खुल रहा था इस बदगुमानी की तरफ, फौरन उसका सद्देबाब किया। अब ये भी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा सकते थे, चलो सुबह होगी तो देखी जाएगी, साहबा से पूछ लेते तुम्हारा क्या नाम है, सुबह बता देते, समझा देते। नहीं, उसी वक्त फौरन नबी अलैहिस्सलाम ने इस चीज को दूर कर दी। सही मुस्लिम में है, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात जब मेरी बारी थी तो नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, आपने अपने पाँव की तरफ जूता उतारा और आपने अपनी चादर को बिछाया और आप सो गए। उस वक्त तक आप लेटे रहे जब तक आपको यकीन ना हो गया कि मैं नींद कर गई हूँ। तो जब आपको यकीन हो गया कि मैं सो गई हूँ तो नबी अलैहिस्सलाम आहिस्ता से उठे, आहिस्ता से जूता पहना, दरवाज़ा खोला, आहिस्ता से दरवाज़ा बंद किया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। कहते हैं मैं सो तो नहीं रही थी, सो तो नहीं रही थी, मैं भी उठी, दुपट्टा लिया, कपड़े संभाले और मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे। तो आप आगे गए और मैं पीछे पीछे, तो मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी में गए, मदीने का जो कब्रिस्तान उस वक्त भी था, आप भी है, वहाँ पर गए। आप वहाँ पर खड़े हुए क़याम किया, बड़ा लंबा क़याम किया, दुआ करते रहे वहाँ पर, तीन बार आपने हाथ उठाए, दुआ की उनके लिए। तो फिर आप मुड़े तो कहती है मैं भी मुड़ी, साथ नहीं पीछे पीछे थी। अल्लाह के रसूल को पता नहीं था, नबी अलैहिस्सलाम को पता नहीं था, या आलम और गैब थे आप, नहीं पता था आपको। कहती अल्लाह के रसूल मुड़े तो मैं भी वापस मुड़ी, नबी अलैहिस्सलाम थोड़ा सा तेज चले, मैं और तेज चली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा जैसे दौड़ता है इंसान, आप दौड़े तो कहती है मैं भी दौड़ी, आप और तेज दौड़े, मैं और तेज दौड़ी। तो कहती हैं अल्लाह के रसूल से पहले मैं घर में आई, आकर लेटी ही थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आ गए। अब दौड़ने की वजह से जो इंसान की कैफियत होती है वो तो हम जानते हैं ना, कि सांस फूला हुआ और ऐसे लंबे लंबे सांस बंदा ले रहा होता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया आयशा क्या हुआ है, सांस फूला हुआ है, क्या हुआ है? तो मैंने कहा कुछ भी नहीं, कोई चीज़ नहीं है। तो आपने फरमाया या तो तुम बताओगी या वो बताएगा, फिर या कौन बताएगा, लतीफ़ुल खबीर बताएगा जो बाखबर है और बारीक बीन है, या तू बताएगी या मेरा रब मुझे बताएगा। तो मैंने सारा माजरा बयान कर दिया, तो नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे आहिस्ता से ऐसे मारा और फरमाया अखशीती अन यहीफ अल्लाह अलैकि व रसूलु, क्या तू इस बात से डर गई थी कि अल्लाह तुझ पर ज्यादती करेगा और उसका रसूल तुझ पर ज्यादती करेगा? क्या तुझे इस बात का डर लग गया था कि बारी तेरी है और मैं किसी और बीवी के घर में जाऊंगा, इस बात से डर गई थी? फिर आप अलैहिस्सलाम ने इतना कहकर बस नहीं किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया असल बात यह है आयशा कि जब तू सोई हुई थी हजरत जिब्रील चुपके से मेरे पास आए और चुपके से उन्होंने मुझे बुलाया, तो मैंने भी तुझसे इस बात को छुपाते हुए हजरत जिब्रील की उस पुकार के ऊपर जवाब दिया और मैं ये समझ रहा था कि तू सो चुकी है। फकरी तुअन ओकीदा की, मैंने इस बात को पसंद नहीं किया कि मैं तुझे जगाऊं और मुझे ये भी खदशा हो गया कि अचानक तुझे जगाऊंगा तो कहीं डर ना जाए, खौफ में मुबतला ना हो जाए। इससे पता चला कि खावंद को बीवी के आराम का ख्याल रखना चाहिए, तो इसलिए मैं निकला। मैं हजरत जिब्रील के पास आया तो हजरत जिब्रील ने मुझे कहा इन्ना रब्बका यामुरुक, ऐ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रब आपको हुक्म दे रहा है अन तस्तगफिर लहुम, कि आप बकी के अंदर जाएं और बकी वाले मुसलमानों के हक में इस्तिगफार की दुआ करें। तो मैं आयशा इसलिए गया था, इसलिए नहीं गया था कि मेरा इरादा अपनी किसी और बीवी के घर जाने का था। अब हजरत आयशा का दिल साफ था कि नहीं था? था ना, बिल्कुल साफ था ना, कोई शक और शुबा नहीं था। लेकिन हो सकता था कि शैतान ये इतना सा ख्याल भी डाल दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामला बिल्कुल वाज़े कर दिया। इससे यह भी पता चलता है कि जो खामद है उसको अपना तमाम मामला बीवी के सामने वाज़े करके रखने चाहिए। आज लोग तो ये कहते हैं ना, बीवी अब उसका इतना मकाम के हर बात बताता, बिरोज यहीं से काम खराब होते हैं, बड़े बड़े काम खराब होते हैं।
इसी तरह जो उसके घर वाले हैं उनके उनके सामने भी अपने मामलात बिल्कुल साफ सुथरे रखे और उसके अंदर अदना सा शुबा भी पैदा ना होने दें। ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो इतना ख्याल करते थे इस चीज का। सही बुखारी की हदीस हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, एक बार हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी सफर में थे, हम 130 बंदे थे। तो एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा काफिले वालों से, किसी के पास कोई खाने की चीज़? तो आटा था किसी के पास, तो वो आटा लाया गया, उसको गूंदा गया। अचानक एक मुशरिक कहीं से बकरियां चराता हुआ आ गया, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा कि इनमें से कोई बकरी बतौर हदिया दोगे या बेचोगे? उसने कहा नहीं, मैं सिर्फ बेचूंगा, हदिया नहीं दूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे एक बकरी खरीदी, उसको ज़िबा किया गया, उसका गोश्त बनाया गया, और फिर जो उसके अंदर वाली चीज़ें थी, यानी कलेजी है, इसी तरह से उसका जिगर है, ये चीज़ें थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में हुक्म दिया कि उनको भूना जाए, उनको भूना जाए। और हज़रत अब्दुर्रहमान कहते हैं उनको भूना गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से वो जो कलेजी और जिगर वगैरह जो भी भूना गया था, उसमें से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 130 सहाबा को छोटी छोटी बोटी काट कर दी, काट कर उनको दी, खिलाई उनको। हजरत अब्दुर्रहमान कहते हैं जो हाजिर थे उनको दे दी। वमन कान गाइबन खबअलहु, जो वहां पर नहीं था अल्लाह के रसूल ने बोटी उसके लिए छुपा कर रख ली। अब सहाबा का दिल कई बार अर्ज कर चुका हूं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बिल्कुल साफ था, लेकिन यहां पर अदना सा शुबा पैदा हो सकता था। कहते हैं जो हाजिर था उसको दे दी और जो नहीं था उसके लिए छुपा कर रख ली, ताकि जब मेरा सहाबी आएगा तो उसको ये बोटी दूंगा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकी जो गोश्त था बकरी का पकाया गया था उसके दो प्याले बनाने का हुक्म दिया, सब ने खाया, पेट भर के खाया, फिर भी बच गया। आपने फरमाया इसको ऊंट के ऊपर सवार कर। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। और इस मसले में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए उसवा हसना है, उसवा हसना है। इस मसले में भी हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी है। और भी बहुत सारी बातें थी, आखिरी बात करके अपनी बात को ख़त्म करता हूँ क्योंकि वक्त हो चुका है। सलफ सालहीन में से एक शख्सियत हैं जिनका नाम है हमदून अल-कसार। इनका ये कौल इमाम बहकी रहमतुल्लाह ने शुआबुल ईमान में जिक्र किया है, और इसी से मिलता जुलता एक और कौल मोहम्मद बिन सिरीन रहमतुल्लाह, जो अजीम ताबी हैं और ताबीन में से बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, उनका भी शुआबुल ईमान के अंदर उन्होंने नकल किया है। तो बहरहाल ये दोनों जलील कदर शख्सियात फरमाती हैं कि अगर आप किसी मुसलमान के अंदर कोई कोताही और गलती पाते हैं, फल तम इसलाहु सबईन उजरा, उस मुसलमान के 70 बहाने तलाश करो। कितने बहाने? 70 उजर तलाश करो। हो सकता है उसका फलां उजर हो, हो सकता है फलां उजर हो, हो सकता है फलां उजर हो। कितने तलाश करो? 70 उजर तलाश करो। अगर 70 उजर तलाश करने के बावजूद भी आपके जहन से बदगुमानी नहीं जा रही, फिर कसूर उसका नहीं है, आपका है। कि एक मुसलमान के 70 बहाने थे फिर भी आपका जहन मुतमईन नहीं हो रहा। यह सलफ सालहीन की तालीमात है, यह सलफ सालहीन की तालीमात है। वो अल्लाह के नेक बंदे, वो मुत्तकी और परहेजगार बंदे, इतनी हद तक वो लोग इस मसले के अंदर एहतियात किया करते थे। कहते 70 अगर उसके बहाने ढूंढने पड़े तो वो भी ढूंढो, उसके बावजूद भी अगर दिल मुतमईन नहीं होता तो फिर समझो गलती मेरी थी, उसकी नहीं थी। लेकिन आज कौन तैयार है ऐसा करने को? है को तैयार? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक हमें आपस में एक दूसरे के साथ उखुवत, मोहब्बत और मवद्दत और भाईचारे के साथ रहने की तौफीक अता करे। अल्लाह ताला मुसलमानों के दरमियान इत्तिफाक और इत्तेहाद पैदा कर दे, और जितनी भी चीज़ें उखुवत और इस इत्तिफाक के मनाफी हैं, इसको ख़त्म करने वाली हैं, अल्लाह ताला उन तमाम चीज़ों से हमें अपने आप को बचाने की तौफीक दे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।